कुमाऊं मंडल के कई क्षेत्र में भारी बारिश हो रही है। भारी बारिश के चलते जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। बारिश के चलते हल्द्वानी रामनगर स्टेट मार्ग काला डूंगी के चकलुआ के पास एक बार फिर से आरसीसी पुलिया और सड़क क्षतिग्रस्त हो जाने से बाधित हो गया है। मार्ग बाधित होने से अब लोगों को रामनगर से हल्द्वानी आने जाने के लिए बाजपुर होते हुए जाना पड़ेगा। वहीं बात करें हल्द्वानी की तो बारिश का पानी लोगों के घरों में घुस रहा है। वहीं मैं अभी ऊंचा पुल से गाड़ी लेकर मुखानी तक निकला हूं तो हर चौराहे पर मैंने देखा इतना तेज पानी बह रहा है कि रोडें तलैया बन गई हैं। गाड़ियों के चक्के स्लो हो गए हैं। ऑटो और ई रिक्शा को चलने में काफ़ी दिक्कत हो रही है।